कैसे दौड़ रहे हैं जैसे जम्मू से कानवाई छोड़ रही हो। Subscribe now and press the bell icon. हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो चलो दोस्तों, करते हैं हम आज का व्लॉग स्टार्ट। हम मौजूद है इस वक्त मेघालय में। तो यहाँ से सीमेंट भर रहे हैं आगरतला वाली साइड की। तो अब पक्का पता नहीं यार किस जगह का है, लेकिन आगरतला वाली साइड है। तो चलो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। अभी लोडिंग पे लगेगी गाड़ी तो मैं आपको व्यू दिखा दूंगा। तो गाइस फाइनली हमारी गाड़ी लोडिंग पे लग गई है। ये रही हैदर भाई की गाड़ी, ये कंप्लीट हो गई है। तो ये रहा हैदर भाई, ये देख सकते हो हैदर भाई। हैदर भाई खुश हो गया, इसकी गाड़ी होगी लोड। मेरी गाड़ी अभी होगी, ये देख सकते हो मशीन। तो ये देखो दोस्तों क्या लगा इसमें, इसके ऊपर से आती है सीमेंट और सीधी अंदर चली जाती है यार। इसके ऊपर से बैग आ रहे हैं। तो ये देखिए गाइस, निकल गई हैदर भाई की गाड़ी। हैदर भाई हो रहा है, ये रहा चाचू जी। तो चलो दोस्तों, अब कोई बैग आएगा ऊपर से तो मैं दिखाऊंगा आपको कैसे लोडिंग हो रही है। ये देखिए गाइस कैसे आ रहा है बैग, सीधा गया अंदर। ये एक और आ रहा है ऊपर से, उसके साथ में एक और, उसके साथ एक और लगी है लोडिंग पे। तो अभी कम से कम आधा घंटा लग जाएगा लोडिंग पे, आधे घंटे से कम लग जाएगा। ये देखिए गाइस कैसे दौड़ रहे हैं जैसे जम्मू से कानवाई छोड़ रही हो, जम्मू कश्मीर की कानवाई की तरह। ये देखिए दोस्तों, तो फाइनली गाइस गाड़ी कंप्लीट हो गई है। ये रहा हैदर भाई। हैदर भाई की हालत देखो। अभी मेरी गाड़ी पे रसा त्रिपाल कर रहे थे, तो इसकी गाड़ी में तो रसा त्रिपाल किया हुआ था। ये हाथों की हालत देख सकते हो आप। तो वो रही पीछे हैदर भाई की गाड़ी। अभी हम निकल रहे हैं यहाँ से। तो ये रहा चाचू जी। तो गाइस हम वहाँ से निकल के आ गए थे, अब आगे निकले पेट्रोल पंप पे तेल डाल रहे यहाँ से। ये रही हैदर भाई वाली गाड़ी, आसिफ भाई की गाड़ी ये। तो अपनी गाड़ी उस साइड में मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो ये रही अपनी हमर। तो चलो देखते हैं गाइस तेल कितने का डलेगा तो मैं आपको दिखा दूंगा। तो ये रहा हमारी गाड़ी में 31,000 का। तो चलो दोस्तों निकलते हैं अब यहाँ से। ये रहा चाचा जी, तो ये रहा हैदर भाई, तो वो रहा आसिफ भाई। तो चलो करते हैं हम अपने सफ़र से स्टार्ट। तो गाइस ये देख सकते हो आप, हम जंगलों में से गुजर रहे हैं। ये रहा जंगल और ये रही साथ वाली गाड़ी आसिफ भाई की। तो ये अपनी गाड़ी है, चल रहे दोस्तों। देखो क्या नज़ारा है यहाँ का, कैसा व्यू है। तो गाइस हम आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते पहुंच गए आइजल। यहाँ हमने अभी खाना वाना खाया। तो हम बैठे आसिफ भाई की गाड़ी में। आसिफ भाई की गाड़ी का टायर पंचर हो गया। तो रोड की हालत तो आपने देख ली थी अभी अभी वीडियो में यार, बहुत गंदी हालत थी रोड में। 3 टायर पंचर हो गए इसकी गाड़ी के। तो अब वही बना रहे हैं। तो अब यहाँ से खाना वाना खा के निकलेंगे। ये देख रहे हो आप बर्तन, अभी हमने खाना वाना खाया। तो गाइस ये देख सकते हो हमारे टायरों की हालत क्या हो गई है, बुरी हालत हो गई। ये रहा मेरा उस्ताद जी, तो हो रहा दूसरा उस्ताद, ये रहा हैदर भाई। यार हम मजदूर बन गए। तुम्हें किसने बोला मैं उस्ताद हूँ? तुम पागल हो गए। तो फाइनली गाइस हम पहुंच गए अपने मुकाम पर। अभी गाड़ी खाली होगी यहाँ पे। तो आसिफ भाई की गाड़ी लग गई है, ये देख सकते हो आप आसिफ भाई की गाड़ी। तो ये रहा हैदर भाई। तो चलो दोस्तों करते हैं हम आज का व्लॉग एंड। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।